वर्तमान आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। तो वर्तमान सूचना मिली ओडिशा रे छुईलाणी मौसमी किंतु ए पर्यंत कौन सी वर्षार प्रभाव देखा मिलना ओडिशा रे। तेबे 15 तारीख जाए ग्रीष्म प्रभाव जारी रहे बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सतर्कता जारी कर तेबे कौन रही संपूर्ण सूचना जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखुँ जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। लेट नक चलतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे छुईलाणी मौसमी किंतु तातीर निस्तार नहीं। तेबे 15 तारीख जाए राज्य में प्रबल अति प्रबल ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिबा बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी कर आगामी 3 दिन जाए अभ्यंतरीण ओडिशार तापमात्रा 43 रु 35 डिग्री रहिबा बोली आकलन कर सेपटे अंशुघात भली समस्या उपजिबा आशंका रही। एसआरसी पक्षर साधारण सतर्कता जारी कर पूर्वाह्न 11 रु अपराह्न 3टा जाए श्रमिक मानक काम करने को बारण कर तेबे 2 रु 3 दिन मध्य मौसमी ओडिशार विभिन्न स्थान में छुईवा नहीं भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर आकलन कर एपर्यंत मौसमी आग को बढ़ी पारु नहीं। सेहीपरि आसंता 3 घंटा पर्यंत 12टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर सतर्क रहबाकू परामर्श दिया आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर वर्षा घड़घड़ी सह झड़ तोफान पूर्वानुमान कर मालकानगिरी, कलाहांडी, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, केन्दुझर, मयूरभंज, पुरी, कंधमाल, नुआपड़ा, बलांगीर, खोर्धा भली जिला को सतर्कता जारी कर तेबे एसबू जिलावासी आसंता 3 घंटा पर्यंत पाणीपाग विधि उपरे नजर रखी चलिबाकू हबो बोली जलवायु केन्द्र पक्षर कहुଯାଇଛି। तेबे यह थिला आजिर मुख्य खबर। आपण माने केउ अंचल आम वीडियो को देखुछन्ते, आपण को अंचल रे वर्षा एवं खरार परिमाण केउ मिली रहिछि वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करि जणांतु। तो यह थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी भल लागिथाय ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि हम चैनल आपण नुआ अछंती प्रथम थर हम चैनल आपण वीडियो देखुछन्ते ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करि पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पूरे ऑन कर रखंतु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम हम चैनल आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।